साउंड इफेक्ट। ये हमारा वीडियो को जीरो से हीरो बनाने में कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये आपको अच्छे से पता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी पे और आपको साउंड इफेक्ट सुनाते हैं। अगर आप इस वीडियो को स्किप नहीं करोगे तो क्या क्या बेनिफिट मिले। तो सबसे पहला बेनिफिट साउंड इफेक्ट के नाम पता चल जाएंगे और दूसरा आपके वीडियो में कौन सा और साउंड इफेक्ट कहाँ लगाना है वो पता चल जाएगा और मैं लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहीं से जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर।